सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल को और इस बेल पर क्लिक करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। फिर से स्वागत है एसके चावड़ा की क्लासेज में और मैं हूं संतोष कुमार चावड़ा। अब रेलो दूर नहीं, अब रेलो पास है। हाँ दोस्तों, जो अपना रेलो का एनटीपीसी वाला जो टॉपिक चल रहे थे उसके अंदर अपने रीजनिंग पार्ट की तरफ हम बात करें तो अपना जो वर्णमाला परीक्षण था वो मैंने करवा चुका हूँ। तो आज से हम चलते हैं यहाँ पे सीरीज टेस्ट, मतलब यहाँ पे पढ़ेंगे हम श्रृंखला परीक्षण के श्रृंखला प्रश्न के यहाँ से पर एग्जाम में अपने पास या एक या दो प्रश्न यहाँ से पुटअप होते ही होते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। ठीक है ना। तो एक और बात कहना चाहता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों, यदि आप इस चैनल पे न्यू हो तो सबसे पहले चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और नीचे बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। जब भी नया वीडियो डालूं तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो आज से हम स्टार्ट करते हैं सीरीज टेस्ट। अब एक और बात कहना चाहता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों कि इसके अंदर यदि बात करूं मैं आपको कि श्रृंखला परीक्षण होता है क्या। जब ऐसी श्रृंखला, जब ऐसा मान जो एक श्रृंखला के रूप में चले, जैसे कोई हम मान ले और वो जो मान चले वो कैसा चले, एक श्रृंखला के समान रूप से चले, वही क्या कहलाता है, श्रृंखला परीक्षण कहलाता है। श्रृंखला परीक्षण में आज के जो टॉपिक होगा मेरे प्यारे दोस्तों, उसमें अपने जो जोड़ वाले जो प्रश्न पे आधारित जो प्रश्न होंगे और गुणा वाले और घटाव वाले, और उसमें हम कुछ गुणा, वर्गांतर या घनातर पे आधारित कुछ प्रश्न आज हम सॉल्व करेंगे। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं अपने पास प्रश्न की तरफ। यदि बात करूं मेरे प्यारे दोस्तों, इसके अंदर हम पहला स्टेप पास करते हैं योग पर आधारित कुछ प्रश्न। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, योग पर आधारित प्रश्न, योग पर आधारित प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, योग पे आधारित मेरे प्रश्न जो आते हैं अपने श्रृंखला टेस्ट में, सीरीज टेस्ट में कैसे आते हैं, एक एग्जांपल की तरीके से मैं आपको बताता हूँ। लो लेवल से चलेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। जैसे मैंने यहाँ पे संख्या लिख दी 1 2 3 4 और 5 और आगे अपना क्या है, क्वेश्चन मार्क। आगे वाली संख्या हमारे सामने क्या है। तो यहाँ पे यदि बात करें तो यहाँ से 1 व 2 के बीच में कितने का गैप आ रहा है, 1 का, तो +1। और 2 और 3 में हम कितना जोड़े, 3 बने तो +1। और 3 में हम कितना जोड़े, +1, तभी 4 बनेगा। प्लस इसमें हम कितना जोड़ेंगे, 1 जोड़ेंगे तो कितना बनेगा, 5। अब मेरे प्यारे दोस्तों 5 में कितना जोड़ें कि अपने पास आगे वाली संख्या बने, तो 5 के साथ हम 1 जोड़ेंगे तो नई जो संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आएगी, यहाँ पे 6 आएगी। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, तभी मैं आपको बोल रहा हूँ जो अपना जो इस आधारित जो प्रश्न करेंगे, जो अपना जो लो लेवल होगा उस लेवल से हम चलेंगे। ठीक है ना। जो बाकी वाले बच्चे उनको भी अपने पास ये प्रश्न भी अपने को समझ में आ सके। ठीक है। एक एग्जांपल और लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। जैसे मैं एग्जांपल की और बात करता हूँ यहाँ पे, जैसे एक एग्जांपल और लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। जैसे एग्जांपल की भी बात करूँ, जैसे मैंने लिख दिया 7 11 15 और यहाँ पे 19 लिख दिया। आगे वाली संख्या क्या आएगी, आगे वाली संख्या यहाँ पे कितनी आएगी। अब मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा है, 7 है। अब ध्यान रखना मेरे प्यारे दोस्तों, जो एडिंग होता है, जो अपना एड यहाँ पे हम जब जोड़ते हैं, अब यहाँ पे जोड़ने के बाद अपने योग पे आधारित प्रश्न करें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, संख्या आगे से आगे बढ़ रही, छोटी संख्या से क्या हो रही है, बड़ी संख्या की तरफ बढ़ रही है। छोटी संख्या से जब बड़ी संख्या पर बढ़े तो हम समझ जाना चाहिए हम किस पे कर रहे हैं, अभी योग पे कर रहे हैं। ठीक है। तो यहाँ पे बात करें मेरे प्यारे दोस्तों, इनके बीच में यदि गैप की बात करें, 7 और 11 के बीच में मेरे प्यारे दोस्तों गैप कितने का आ गया, 4 का आ गया। कितने का आ गया, 4। 11 में फिर 4 हमने ऐड किए, कितना आ गया, 15। और 15 में हमने 4 और ऐड कर दिए मेरे प्यारे दोस्तों, कितना आ गया, 19। इसी प्रकार 19 में हम 4 और ऐड कर देंगे मेरे प्यारे दोस्तों, तो जो नई संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आएगी मेरे प्यारे दोस्तों, 23 आएगी। जो नई संख्या जो आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आएगी, 23 आएगी। बात समझ में आ रही होगी मेरे प्यारे दोस्तों। ठीक है ना। तो मैं यही बोल रहा हूँ। जैसे एक और संख्या ले, जैसे मैं अल्फाबेट के हिसाब से, जैसे मैं लिख दिया BEH और K, जैसे ये संख्या ले ली मैंने। ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या लिखा, BEHK, आगे संख्या क्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों। ठीक है। तो यहाँ पे देखे B और E कितना गैप आ रहा है, 2 का, ये 2 का, फिर E और H में 2 का, H और K में 2 का, K में आगे 2 और बढ़ा दो, कितना आ जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, जो नई संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों, जो अपना नया अंक आएगा वो क्या आएगा, यहाँ पे N आएगा। जो नया अंक आएगा मेरे प्यारे दोस्तों वो क्या आएगा, यहाँ पे N आएगा। बात समझ में आ रही होगी मेरे प्यारे दोस्तों जो आपको मैं बोल रहा हूँ। ठीक है। इस पे आधारित एक और प्रश्न यदि बात करें तो ये जो प्रश्न होते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, ये किस पे होते हैं, अपने योग पे आधारित। तो ऐसे प्रश्न होते हैं अपने कैसे होते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, योग पे आधारित होते हैं। ठीक है। इसी प्रकार चलते हैं अपने घटाओ पे आधारित। नेक्स्ट है अपने घटाओ पर आधारित, कि घटाओ पे आधारित जो प्रश्न आते हैं वो हमारे सामने कैसे आते हैं। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, तब चलते हैं घटाओ पे आधारित जो प्रश्न आते हैं उन घटाओ पे आधारित प्रश्न को हम कैसे करते हैं।
जैसे लिखते हैं घटाओ पर, इस पे मेरे प्यारे दोस्तों घटाओ पर आधारित जो प्रश्न है उन प्रश्नों को हम कैसे करते हैं। ठीक है, अब देखो घटाओ पे आधारित प्रश्न करते हैं। एग्जांपल के तरफ से मैं आपको बता देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ लिख दिया मेरे प्यारे दोस्तों 27, यहाँ पे 24, यहाँ पे 21 और यहाँ पे 18 लिख दिया मेरे प्यारे दोस्तों। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्या है, बढ़ती से कम की तरफ चल रहे, बढ़ती से हम क्या करें, कम की तरफ चल रहे। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों जब बड़ी संख्या से हम क्या कर रहे हैं, कम की तरफ चलते हैं, मतलब नॉर्मल सी बात है क्रम के हिसाब से चले, तो वो क्या होगा यहाँ पे घटाओ पे आ जाती। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे देखें 27 है और यहाँ पे कितना है 24। अब मेरे प्यारे दोस्तों जब 27 में हम कितना कम करें कि 24 बने, माइनस का 3, तो यहाँ पे हम लिखेंगे माइनस का 3। 24 में 3 और कम कर दिए माइनस के, कितना बनेगा 21। 21 में 3 कम कर दिए मेरे प्यारे दोस्तों, कितना बनेगा यहाँ पे 18। ठीक है ना, अब यहाँ पे क्या कर देंगे 18 में से हम क्या कर दिए मेरे माइनस के 3 कम कर दिए। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे हम क्या करें 18 में से 3 कम कर दिए, पीछे कितना बचेगा मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे जो संख्या आएगी वो कितनी आएगी मेरे प्यारे दोस्तों 15 आएगी। बात समझ में आ रही होगी मेरे प्यारे दोस्तों जो आपको मैं बोल रहा हूँ। ठीक है ना, इसी प्रकार हम चलते हैं नेक्स्ट टाइप के प्रश्न की तरफ। एक और एग्जांपल आपको मैं प्यारे दोस्तों, ये एग्जांपल एक और एग्जांपल मैं आपको करवा देता हूँ। एक और एग्जांपल की बात कर लेते हैं। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं 50, 49, 46 और एक यहाँ लिख देते हैं 41। ठीक है, अब आगे वाली संख्या अपने पास क्या आएगी। ठीक है, अब आप भी थोड़ा कॉमन सेंस लगाओ मेरे प्यारे दोस्तों। यहाँ पे 50 है, यहाँ पे 49 है, यहाँ पे 46 है और यहाँ पे 41 है। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे बात करें 50 में से एक कम करेंगे माइनस का 1। ठीक है, माइनस का 1 हमने क्या कर दिया यहाँ पे कम कर दिया। अब मेरे प्यारे दोस्तों 49 जो लिखा हुआ है 49 में और कितना कम करें कि 46 बचे, तो यहाँ माइनस 1 है, माइनस का 3 कितना कम कर देंगे यहाँ पे माइनस का 3 कम कर देंगे। इसी प्रकार 46 में से 41 को कितना कम करें मेरे प्यारे दोस्तों कि अपने पास 41 बचे यहाँ पे 5, तो यहाँ पे हम 5। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यदि यहाँ पे बात करें, यहाँ पे 1 माइनस कम हो रहा है, फिर यहाँ पे 3 कम हो रहा है, यहाँ पे माइनस का 5 कम हो रहा है, तो आगे जो संख्या होगी वो कितनी कम होगी मेरे प्यारे दोस्तों, माइनस का 7 कम होगा। कितना होगा मेरे प्यारे दोस्तों, माइनस का यहाँ पे 7 होगा। जब 41 में से माइनस 7 घटाएंगे पीछे कितना बचेगा मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे 34। नई संख्या जो आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आएगी मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे 34 आएगी। क्या आएगी यहाँ पे 34 आएगी। बात समझ में आ रही होगी मेरे प्यारे दोस्तों जो आपको मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, तो ये जो होते हैं मेरे प्यारे दोस्तों ये किस पे प्रश्न होते हैं, तो अपने को यही चीज ध्यान रखनी है, जब कोई संख्या छोटे से बड़े क्रम की तरफ जाए तो वो योग पे होता है, और जब कोई संख्या अपने को क्या की जाए यहाँ पे बड़ी से क्या जा रही है वहां पे कम की तरफ जा रही, तो वो किस पे आधारित होता है, घटाओ पे आधारित। तो बात समझ में आ रही होगी मेरे प्यारे दोस्तों। अब चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों कि भाग पे आधारित प्रश्नों को हम कैसे करते हैं, सॉरी गुणा पे आधारित जो प्रश्न करते हैं उन गुणा पे आधारित जो प्रश्न करते हैं उनको हम कैसे करते हैं। ठीक है ना मेरे प्यारे दोस्तों, जो गुणा पे हम किस प्रकार से करते हैं उनकी तरफ चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। गुणा पे आधारित प्रश्नों को हम किस प्रकार से करते हैं, जैसे यहाँ पे लिखता हूं मैं गुणा पर आधारित। गुणा पर आधारित जो प्रश्न होते हैं उनको हम कैसे करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, उनकी तरफ हम चलते हैं। यहाँ पे लेते हैं अपना गुणा पे आधारित। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, अब गुणा पे आधारित जो प्रश्न होते हैं उनको हम कैसे करते हैं, जो प्रश्न आते हैं वो हमारे सामने वो कैसे आते हैं। जैसे मैंने यहाँ लिख दिया 3, 27, 81 और यहाँ पे लिख दिया 243। अब आगे वाली संख्या हमारे सामने क्या है। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे हम थोड़ी सी कॉमन सेंस बात करें, 3, 27, 81, 243, आगे वाली संख्या क्या आएगी। अब यहाँ पे मेरे प्यारे दोस्तों के 3 का मल्टीप्लाई हमने किससे किया कि 27 आया, तो 3 का मल्टीप्लाई हमने किससे किया मेरे प्यारे दोस्तों 9 से किया। 3 का मल्टीप्लाई हमने प्यारे दोस्तों किससे किया, यहाँ पे 3 का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, 3 का मल्टीप्लाई यहाँ से आप ऐसा करो, यहाँ पे एक बार 9 ले लो, 3 को छोड़ो, यहाँ पे हम ले लेते एक बार 9 ही ले लेते आगे, क्योंकि आगे संख्या बढ़ेगी 9 ही लेते। अब देखो यहाँ पे संख्या अपने पास है 9, 9 का मल्टीप्लाई हम किससे करें मेरे प्यारे दोस्तों 3 से, तो 9 का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे 3 से। 9 3 27, 27 का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे 3 से, कितना आएगा 81। इसी प्रकार 81 का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे 3 से। अब मेरे प्यारे दोस्तों 243 है, उन 243 का भी मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों 3 से करेंगे। जब 243 का मल्टीप्लाई हम 3 से करेंगे तो कितना वैल्यू आ जाएगा यहाँ पे 729 आ जाएगा, 729। 3 3 9, 4 3 12, 1 3 और 6 7। तो नई जो संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों, आगे वाली जो संख्या आएगी वो कितनी आएगी 729। इसी प्रकार 729 में भी आगे हम 3 का मल्टीप्लाई करें तो अपने को आगे वाली संख्या का भी पता चल जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों।
ठीक है ना। इसी प्रकार चलते हैं नेक्स्ट टाइप के प्रश्न की तरफ। ये एक और प्रश्न हम ले लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, एक और प्रश्न की तरफ हम चलते हैं, एक और प्रश्न की तरफ हम चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। एक और प्रश्न हम ले लेते हैं गुणा पे आधारित, जिससे आपका और भी कंसेप्ट इसके अंदर हो सके। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है, एक गुणा पे ले लिया हमने। अब चलते हैं अपने भाग पे आधारित। किस पे आधारित मेरे प्यारे दोस्तों? भाग पे आधारित जो प्रश्न करते हैं, उन भाग पे आधारित जो प्रश्न करते हैं उनको हम कैसे करते हैं। यहाँ पे ले लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों भाग पर आधारित प्रश्न, भाग पर आधारित प्रश्न। अब देखो भाग पे आधारित प्रश्न लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, में अपने को क्या करना है। ठीक है, एक गुणा पर ले लिया, एक हमने भाग पे ले लिया। अब हम लेते हैं यहाँ पे भाग पे। अब भाग पे हमने जैसे ले लिया यहाँ पे 1200, एक साइड में ले लेता हूं अपने 600, एक साइड में अपने ले लेता हूं यहाँ पे 300। ठीक है ना, यहाँ पे ले लेते हैं 300। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों 1200, 600 और 300 ले लिया। ठीक है, 1200, 600 और 300 ले लिया। ठीक है, एक और आगे लेना चाहते हो तो मेरे प्यारे दोस्तों एक और ले लो यहाँ पे 150, 150 ले लो। अब आगे वाली संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों, वो आगे वाली संख्या क्या आएगी। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा है, 1200 लिखा हुआ है। इस 1200 के अंदर, इस 1200 के अंदर अपने को क्या करना है, इस 1200 में हम क्या, किसका भाग दें कि 600 प्राप्त हो जाए। तो 1200 में हम क्या करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, यदि बात करें तो 1200 में हम किसका भाग दे, 2 का। किसका भाग देंगे मेरे प्यारे दोस्तों, 2 का। यहाँ पे यदि भाग दे 1200 में तो कितना आएगा, 600। इसी प्रकार 600 में हम किसका भाग दे, यहाँ पे 2 का, कितना आ जाएगा यहाँ पे 3, भाग देंगे कितना आएगा 300। इसी प्रकार 300 में हम क्या करेंगे, 2 का भाग देंगे, कितना आएगा 150। और 150 में यदि हम 2 का भाग देंगे तो जो नई संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आएगी, यहाँ पे 75 आएगी। जो नई संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आ जाएगी, यहाँ पे 75 आएगी। तो ये मेरे प्यार जो 2 प्रश्न थे, हमने कौन कौन से अभी प्रश्न कर दिए। एक तो हमने गुणा पे आधारित, जोड़ पे आधारित और घटाव पे आधारित, और हमने भाग पे आधारित प्रश्न किए। ठीक है ना। अब हम चलते हैं कि अपना जो गुणा का अंतर होता है, जो जैसे मेरे प्यारे दोस्तों गुणा और जोड़ व अंतर, इन पे आधारित जो प्रश्न आते हैं उन प्रश्नों को एक साथ में कैसे करते हैं, तो उसकी तरफ चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। ठीक है ना, नई हेडिंग डालते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, नई हेडिंग हम डालते हैं गुणा व अंतर पे आधारित, गुणा व अंतर पे आधारित प्रश्न, गुणा व अंतर पे आधारित प्रश्न। हेडिंग डालते हैं मेरे प्यारे दोस्तों गुणा व अंतर पर आधारित प्रश्न, गुणा व अंतर पे आधारित प्रश्न। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों गुणा व अंतर पे आधारित प्रश्नों को हम किस प्रकार से करते हैं। ठीक है, गुणा व अंतर पे आधारित प्रश्न। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों एक एग्जांपल की बात करूं, जैसे मैंने एग्जांपल की बात, क्योंकि एग्जांपल से अपने को सीखने को मिलेगा मेरे प्यारे दोस्तों। जैसे यहाँ लिख दिया 5, 15, 18, 54 और यहाँ पे लिख दो 57। आगे वाली संख्या क्या आएगी। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्या है, 5, 15, 18, 54, 57। आगे वाली संख्या क्या आएगी। तो यहाँ पे यदि बात करूं मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे क्या लिखा है 5 है, तो यहाँ पे गुणा भी होगी, उसका अंतर भी होगा, मतलब जोड़ भी हो सकती है और घटाव भी हो सकता है। तो 5 का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, 15 बने 3 से, तो 5 3 15। परंतु आगे संख्या क्या आ रही है, यहाँ पे 18 आ रही है। तो 15 है मेरे प्यारे दोस्तों, इन 15 के साथ में हमने कितना ऐड करें कि 18 बने 3। ठीक है, 5 की गुणा 3 से करें 15, 15 में हम कितना जोड़े 18। अब वही चीज वापिस 18 का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे 3 से, तो कितना मिलेगा मेरे प्यारे दोस्तों 54। कितना मिलेगा मेरे प्यारे दोस्तों 54 मिलेगा। अब 54 में हम क्या करेंगे, 54 में हम क्या करेंगे, यहाँ पे 3 और बढ़ा लेते हैं, 3 और बढ़ा लेते, कितना आ जाएगा 57। अब वही चीज करेंगे 57 में हम क्या करेंगे, 3 का मल्टीप्लाई कर देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे 7 3 21, 2 5 3 15, 18, कितना आ जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों 181 आ जाएगा। तो नई संख्या जो मेरे प्यारे दोस्तों आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी मेरे प्यारे दोस्तों, 81 नहीं आएगी, 171 आएगा। 171 आएगा, 17 आएगा ना, 5 3 15 16 17, 171। तो आगे वाली जो संख्या है मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आ जाएगी यहाँ पे 171। बात समझ में आ रही होगी मेरे प्यारे दोस्तों, आप जो आपको मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, यहाँ तक तो आपको समझ में आ गया। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे तो हमने योग पे ले लिया, एक हम क्या करते हैं यहाँ पे अंतर का लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। एक प्रश्न हम लेते हैं यहाँ पे अंतर का। ठीक है, एक प्रश्न हम एग्जांपल लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे अंतर का, जैसे 8, 16, 13, 26 और एक आगे और ले लेते हैं 23। ठीक है, एक और ले लिया। अब देखो यहाँ पे अब की बार हमने क्या ले लिया, अंतर का ले लेते हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पे वही चीज
8 दूनी 16, 16 में हमने कितना कम कर लिया मेरे प्यारे दोस्तों, -3। ठीक है, वही चीज वापस 13 का मल्टीप्लाई 2 से कितना हो गया 26। अब 26 का माइनस करेंगे 2, 26 का मल्टीप्लाई किससे, 26 के माइनस कितना करेंगे -3, कितना आ गया 23। अब 23 का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे 2 से, कितना आएगा 3 दूनी 6 और 2 दूनी 4, कितना आएगा यहाँ पे 46। तो आगे वाली जो संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आएगी यहाँ पे 46। अब फिर आप आगे 46 में से भी आप आगे -3 करो तो आगे भी संख्या इसके अंदर हम निकाल सकते हैं। बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों, तो आपको मैं बोल रहा हूं। ठीक है, ये तो बातें होगी मेरे प्यारे दोस्तों, गुणा पे आधारित होगी, भाग पे आधारित होगी, जोड़ पे आधारित होगी और घटाव पे आधारित होती है। अब आगे यदि प्रश्न की बात करूं मेरे प्यारे दोस्तों कि आपको पता होगा वर्ग और वर्गांतर पे और घन और घनातर पे जो प्रश्न आते हैं उन प्रश्नों को हम कैसे करते हैं, उससे चीज आपको सीखने से पहले एक और बात आपको आनी चाहिए मेरे प्यारे दोस्तों। आपको मैंने उस दिन भी बोला था, यदि आप रीजनिंग पढ़ रहे हो तो आपको यदि प्रश्नों को जल्दी से जल्दी सॉल्व करना है तो आपको वर्ग लगभग आपको घन जो है मेरे प्यारे दोस्तों जो क्यूब है वो आपको 11 तक आने चाहिए और जो वर्ग है आपको 20 तक ऑलरेडी आने ही चाहिए मेरे प्यारे दोस्तों, जिससे हम प्रश्नों को जल्दी से जल्दी कर सकते हैं। ठीक है, तो वही चीज अब आगे की तरफ बढ़ते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। अब हम चलते हैं आगे की तरफ, प्रश्न बात करूंगा आपको मैं वर्ग व वर्गांतर पे आधारित, वर्ग व वर्गांतर पे आधारित प्रश्नों को हम किस प्रकार से सॉल्व करते हैं। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, वर्ग व वर्गांतर पे, ठीक है, वर्ग व वर्गांतर पे, वर्ग तथा वर्गांतर पर, वर्ग व वर्गांतर पर आधारित प्रश्न, आधारित प्रश्न, वर्ग व वर्गांतर पर आधारित प्रश्न। अब देखो मेरे प्यारे, वर्ग तथा वर्गांतर पे आधारित प्रश्न को हम किस प्रकार से करते हैं। पहले हम मेरे प्यारे दोस्तों वर्ग पे हम कर लेते हैं। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, पहले हम किसके ऊपर कर लेते हैं, वर्ग के ऊपर करेंगे, फिर हम वर्गांतर के ऊपर करेंगे। ठीक है, तो पहले वर्ग के ऊपर हम एग्जांपल की बात करें, एक वर्ग के ऊपर यदि एग्जांपल की बात करूं, जैसे मैंने यहाँ संख्या ले ली, एग्जांपल ले ली, मैं यहाँ पे एग्जांपल लिख देता हूं, मैं यहाँ पे एग्जांपल जैसे 1 4 9 16 और यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया 25 लिख दिया। अब आगे वाली संख्या क्या है, अब मैं वर्गांतर पे यदि बात प्रश्न कर रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा है 4। अब मेरे प्यारे दोस्तों 4 किस, सॉरी यहाँ पे 1 लिखा था, 1 किसका होता है, 1 का वर्ग होता है। 4 किसका होगा मेरे प्यारे दोस्तों, 2 का वर्ग होगा। 3 किसका होगा मेरे प्यारे दोस्तों, 3 का होगा। 9 किसका होगा, 3 का होगा। 16 किसका होगा मेरे प्यारे दोस्तों, 4 का वर्ग होगा। इसी प्रकार 25 किसका होगा, 5 का होगा। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों ये जो श्रृंखला चली है समान चल रही है, ये जो श्रृंखला चली मेरे प्यारे दोस्तों कैसी चली है, समान चली। 1 2 3 4 5, तो यहाँ पर क्या आएगा 6 और मेरे प्यारे दोस्तों 6 का वर्ग कितना होता है मेरे प्यारे दोस्तों 36। 24 से क्या आएगी वो कितनी होगी मेरे प्यारे दोस्तों 36 होगी। बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों जो आपको मैं बोल रहा हूँ। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बात समझ में आ रही होगी जो आपको मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, इसी प्रकार का एग्जांपल और ले लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, एक और एग्जांपल की बात करूं, ठीक है ना। अब हम क्या लेते हैं, ये तो बात होगी वर्ग के ऊपर, अब हम क्या लेते हैं वर्गांतर के ऊपर, कि वर्गांतर के ऊपर प्रश्न को हम किस प्रकार, ये तो मेरे प्यारे दोस्तों किसके ऊपर ले लिया हमने, वर्ग के ऊपर। अब हम लेते हैं यहाँ पे वर्गांतर पे, और वर्गांतर के प्रश्न जो पूछे जाते हैं वो प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, वहीं पे हम इसको प्रश्न को करते हैं। जैसे एग्जांपल की बात करूं मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है, एग्जांपल की बात करूं मैं, जैसे मैंने लिख दिया 3 4 8 और 17, ठीक है, 4 3 4 8 17 और ठीक है 17 लिख देते हैं यहाँ पे, ठीक है, और लिख देते हैं यहाँ पे 35 और यहाँ पे क्या लिख दिया 58 और आगे वाले क्वेश्चन। ठीक है, यहाँ पे संख्या क्या मेरे पास 3 4 8 3 4 8 8 17 35 और 58। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, ये हमारे पास संख्या है 3 4 8 17 35 58। अब अपने को आगे वाली संख्या यहाँ पे निकालनी मेरे प्यारे दोस्तों। इन आगे वाली संख्या को हम किस प्रकार से निकालते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे यदि बात करूं मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है 3, रेड पेंसिल का आपको समझ में आ जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। जैसे यहाँ पे 3 है, 3 में हमने कितना ऐड किया मेरे प्यारे दोस्तों, 1 ऐड कर दिया। 4 है तो 4 के साथ में हमने कितना ऐड कर दिया 4, फिर यहाँ पे कितना है 8। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों 8 है तो 8 में हम कितना ऐड करें मेरे प्यारे दोस्तों 9, तो 9 8 9 कितना हो गया 17। इसी प्रकार हम 17 लिखा, 17 के साथ हम मेरे प्यारे दोस्तों कितना ऐड करें यहाँ पे 16, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा 16। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, इसी प्रकार हम आगे चलते हैं। जैसे 35 है, 35 में आगे कितना सॉल्व करें आगे मेरे प्यारे दोस्तों बन सके 35 कितना हो जाएगा यहाँ पे 5 5 5 6 7 8
और यहाँ पे 23 हो गया मेरे प्यारे दोस्तों। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे 1 आ रहा है, यहाँ 4 आ रहा है, यहाँ 9 आ रहा है, यहाँ 16 आ रहा है, यहाँ पे 23 आ रहा है। तो आगे वाली संख्या क्या ऐड करें? तो यहाँ पे यदि बात करो मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पे क्या आ रहा है? 1। 1 किसका वर्ग होता है? 1 का। तो ये 1 का वर्ग है मेरे प्यारे दोस्तों। ये किसका वर्ग है? 1 का वर्ग है, ठीक है ना। ये जो संख्या 1 वर्ग आ रहा है यहाँ पे, ठीक है ना, ये 1 का वर्ग हो गया मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है ना। तो अब अपने को ये बताना है मेरे प्यारे दोस्तों कि इस संख्या के अंदर आगे वाली संख्या क्या है? सॉरी 25 था, ये 24 लिख दिया मैंने यहाँ पे, 25 था, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये किसका वर्ग है? 1 का वर्ग है, ये 2 का वर्ग है, ये 3 का वर्ग है मेरे प्यारे दोस्तों, ये 4 का वर्ग है और ये 5 का वर्ग है। अब मेरे प्यारे दोस्तों ये जो चीजें आ रही है क्या आ रही? कंटिन्यू आ रही। तो आगे वाले जो संख्या होगी क्या होगा मेरे प्यारे दोस्तों? 6 का होगा। तो 6 का वर्ग कितना आता है मेरे प्यारे दोस्तों? 36 होता है। अब हम क्या कर देंगे? 58 और 36 को हम क्या कर देंगे मेरे प्यारे दोस्तों? यहाँ पे ऐड कर देंगे। और 58 और 36 को हम क्या कर देंगे? ऐड करेंगे। तो अपने पास जो नई संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों, वो 58 और 36 को ऐड करेंगे, कितना आएगा मेरे प्यारे दोस्तों? तो जो संख्या आएगी वो मेरे प्यारे दोस्तों कितना आएगा यहाँ पे? 94। जो नई संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो क्या आ जाएगी यहाँ पे? 94 आ जाएगा। बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों जो आपको मैं बोल रहा हूं? ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। वही चीज ध्यान रखना है अपने को, जो वर्ग हैं और वर्गांतर पे जो प्रश्न पूछे जाते हैं उनको हम अवलोकन कैसे कर सकते हैं। जैसे अपने प्रश्न है यदि एग्जाम में आ जाए, बस अपने को वही चीज ध्यान रखनी, यहाँ पे क्या कर रहा है? बढ़ रहा है या घट रहा है? बढ़ रहा है या घट रहा है, ठीक है। और किस प्रकार से ये संख्या किस प्रकार से बढ़ रही है और किस प्रकार से ये संख्या क्या करी यहाँ पे कम हो रही है। तो हम नॉर्मल सी बात है उस प्रश्न को हम पहचान सकते हैं कि ये वर्ग का है या वर्गांतर का है या घन का है, घनातर का है या जोड़ का है या घटाव का है या गुणा व इसके अंतर का है। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। बात जो समझ में आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों जो आपको मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। ये तो बात होगी मेरे प्यारे दोस्तों वर्ग व वर्गांतर भी होगी मेरे प्यारे दोस्तों। अब हम चलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों के घन व घनातर पे जो प्रश्न आते हैं, उन घन और घनातर पे जो प्रश्न आते हैं उन प्रश्नों को हम किस प्रकार से यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं। घन व घनातर पे, घन व घनातर पे, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। और जितना हो सके, यदि आपको ये ट्रिक मेरे को आपको अच्छी लगे मेरे प्यारे दोस्तों, जितना हो सके आगे से आगे इसको शेयर करना ना भूलिए, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। अब हम लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों घन व घनातर पे आता है। घन तथा घनातर, घनातर घनातर पे आधारित प्रश्न, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। इन पे हम आधारित प्रश्न करते हैं, उनको प्रश्नों को हम किस प्रकार से सॉल्व करते हैं, ठीक है। वो पहले वाला प्रश्न था वर्ग व वर्गांतर पे था, अब की बात घन व घनातर पे, ठीक है। एग्जांपल की तरफ से आपको मैं आपको समझा देता हूं, जैसे मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि जितने एग्जांपल करेंगे उतना अपने को क्या बनेगा यहाँ पे, जितना एक्सरसाइज करेंगे अपना और रीजनिंग अपना तेज होगा, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। वही कहना चाहता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों। एग्जाम्पल की बात करूं मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे मैंने यहाँ संख्या लिख दी 27, 64, 125, 216, 27, 64, 125, 216। आगे क्या आएगा मेरे प्यारे दोस्तों? अब मैंने अभी किसके ऊपर बात कर रहा हूँ? घन के ऊपर बात कर रहा हूँ। अब मेरे प्यारे दोस्तों 27, 64, 125, 216, आगे वाली संख्या क्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों? आप जल्दी से बताओ, इसका आंसर आप बताओ मेरे को कि आगे वाली संख्या क्या आएगी। तो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? 27 लिखा हुआ है। तो मेरे प्यारे दोस्तों 27 किसका होता है? 3 का होता है। 27 किसका होता है मेरे प्यारे दोस्तों? 3 का। 3 का क्यूब जो होता है मेरे प्यारे दोस्तों वो कितना होता है? 27। 64 किसका होता है मेरे प्यारे दोस्तों? 4 का। 4 का क्यूब 64। 125 5 का। 216 6 का। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे जो कंटिन्यू है 3 4 5 6 आ रहा है, तो मेरे प्यारे दोस्तों आगे वाली जो संख्या यहाँ पे कितनी है? 7 है। तो 7 का जो क्यूब होगा मेरे प्यारे दोस्तों कितना होगा? जल्दी से बताओ मेरे प्यारे दोस्तों। तभी तो मैं बोलता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों, यदि आपको वर्ग और घनातर के अंदर यदि आपको वर्ग और घन पता है तो नॉर्मल सी बात आप उसका आंसर निकाल सकते हो। 7 का क्यूब कितना होगा मेरे प्यारे दोस्तों? 343। तो 343 किसका होगा यहाँ पे? 7 का क्यूब कितना होगा? 343। ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बात समझ में आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों जो आपको मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। 7 का कितना आ जाएगा? 343 होगा। 729 नहीं होगा, 739 739 होगा, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। बात समझ में आ रही होगी आपको मैं जो आपको बोल रहा हूँ मेरे प्यारे दोस्तों। वही चीज ध्यान रखनी मेरे प्यारे दोस्तों कि जो वर्ग और घन पे आधारित प्रश्न आते हैं उनको प्रश्नों को हम किस प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। बात समझ आ रही है मेरे प्यारे दोस्तों। यहाँ पे मैंने 793 लिखना था, ठीक है। यहाँ पे तो बात तो समझ में आ गई मेरे प्यारे दोस्तों। अब हम क्या लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों? घनातर पे जो प्रश्न आते हैं उन घनातर के जो प्रश्नों को हम किस प्रकार से यहाँ पे सॉल्व करते हैं। जैसे मेरे प्यारे दोस्तों घनातर पे बात कर लेते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, तो घनातर वाले प्रश्नों को हम किस प्रकार से यहाँ पे सॉल्व करते हैं, ठीक है मेरे प्यारे दोस्तों। जो घनातर वाले जो प्रश्न है उन प्रश्नों को हम किस प्रकार से यहाँ पे सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। जिस एग्जाम्पल की बात करूं मेरे प्यारे दोस्तों, एक एग्जाम्पल की बात करते हैं यहाँ पे। जैसे मैंने लिख दिया 5
6 14 41, ठीक है, 6 5 6 14 और 41। आगे वाली संख्या मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे क्या रखी, वही चीज ध्यान रखनी। यहाँ पे जैसे वर्गांतर को कैसे किया था वैसे अपने को क्या करना है, यहाँ पे घनात्तर वाले प्रश्न को करना है। तो यहाँ पे क्या लिखा है, 5 और 6 लिखा है मेरे प्यारे दोस्तों। तो 5 और 6 में हम कितना बढ़ाएंगे, 1। अब 6 और 14 में मेरे प्यारे दोस्तों कितना बढ़ेगा, यहाँ पे 6 और 14 में 8, ठीक है। अब 14 और 41 में मेरे को जल्दी से 14 और 41 में कितना होगा, 27। अब मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पे तो 27 आ गया। अब आगे संख्या क्या आएगी, तो यहाँ पे अपने को ध्यान रखना है, नीचे की तरफ बढ़ना है, क्योंकि ऊपर वाला कर अपने को नहीं देखना, अपने को कौन सा कम देखना है इसमें, नीचे वाले का। तो 1 का क्यूब, ये 1 का क्यूब है। अब ये किसका है मेरे प्यारे दोस्तों, 2 का क्यूब। ये किसका मेरे प्यारे दोस्तों है, 3 का क्यूब। अब देखो मेरे प्यारे दोस्तों, ये 3 का क्यूब 27 हो गया, तो आगे संख्या क्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों, 4 का क्यूब। अब मेरे प्यारे दोस्तों 4 का क्यूब कितना होता है मेरे प्यारे दोस्तों, 64 होता है, 64 होता है। अब क्या कर देंगे, इनको ऐड कर देंगे। तो जब ऐड करेंगे तो मेरे प्यारे दोस्तों जो संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आएगी, 4 1 5 और 6 4 कितना आ जाएगा यहाँ पे 10। 4 1 5 6 4 कितना आ जाएगा मेरे प्यारे, ये 6 है मेरे प्यारे दोस्तों, कितना आ जाएगा 64 है, और 6 4 कितना आ जाएगा यहाँ पे 10। तो आगे वाली जो संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आएगी मेरे प्यारे दोस्तों, 105। जो नई संख्या आएगी मेरे प्यारे दोस्तों वो कितनी आ जाएगी यहाँ पे 105। बात समझ में आ रही होगी मेरे प्यारे दोस्तों, जो आपको मैं बोल रहा हूँ मेरे प्यारे दोस्तों वो आपको बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही, मेरे जल्दी से बताओ मेरे प्यारे दोस्तों, जो मैं आपको बोल रहा हूँ मेरे प्यारे दोस्तों आपको बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है, ठीक है। बात समझ आ रही होगी मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। तो इसके जो प्रश्न बनते थे मेरे प्यारे दोस्तों, जो आज के जो प्रश्न अपना टॉपिक रहा था मेरे प्यारे दोस्तों, उसके अंदर वर्गांतर, घनात्तर और जो उसके योग वाले, घटाव वाले और भाग वाले, उस पे आधारित हमने कुछ प्रश्न किए थे मेरे प्यारे दोस्तों। तो इस टॉपिक के अंदर इतना ही मेरे प्यारे दोस्तों। इसका जो नेक्स्ट टाइप का पार्ट रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों, इसको मैं कल तक अपलोड कर दूंगा। इसके बाद वो अपने जो वर्णमाला या उसके अक्षरों से संबंधित कुछ प्रश्न आते हैं जिनमें क्या होता है, गैप रहता है कि ए बी बी सी के बीच में कितने वर्ण आएंगे, वर्ण को अपने को किस प्रकार से लिखेंगे, ठीक है। तो इसका वीडियो मैं आपको दोस्तों कल तक अपलोड कर दूंगा। आशा करता हूँ आपने इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखा होगा, और इसी प्रकार आपका प्यार मेरे लिए बढ़ता रहे और मैं आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो बनाता हूँ। जिस प्रकार आप मेरे मैथ के लिए टॉपिक को इतना सपोर्ट कर रहे हो, इसी प्रकार मेरे रीजनिंग वाले टॉपिक को जितना हो सके मेरे प्यारे दोस्तों आगे से आगे शेयर कीजिए। और आज के लिए इतना मेरे प्यारे दोस्तों, तब तक के लिए थैंक यू।